हेलो फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसे कि देख रहे हैं, ये हमारे पास एक सैमसंग डबल डोर का फ्रिज का पीसीबी आया था, जो कि कंप्रेसर नोट स्टार्टिंग में था। ये अब देख सकते हैं, इसका कंप्रेसर भी स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे फैन भी चल रही है। ये देख सकते हैं, ये पीसीबी में हमारा, ये देख सकते हैं आप, इसका कंप्रेसर भी चल रहा है और ये फैन भी चल रहा है। तो आपको भी अगर एसी, पीसीबी या फ्रिज, वॉशिंग मशीन का चिप लेवल कोर्स करना हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कॉल करके आप इंडिया टेक्निकल इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं। ये देख सकते हैं 100% रिपेयरिंग, यहाँ पे प्रैक्टिकल क्लास चलती है।